गाइस ये बॉर्डर लाइन करती है यहाँ से। अभी बीएमसी का ही ऑपरेशन हुआ, यहाँ पे कटिंग की है। ये यहाँ फिर बांधा हुआ है। तो गाइस इस तरह से क्लैंप करते हैं यहाँ से। नेट सब लगे कटिंग करनी तो फिर सारी साइड से, ठीक है। एक्स्ट्रा मटेरियल सारा कटिंग करना मैंने मार मार क्या लगे वो चाहिए इन ऊपर जाकर ना बता देगा ये बंद कर इतना कटवाना है, इतना पूरा कट कर देना है। मार्जिन ज़्यादा महंगा है, मार्जिन ज़्यादा मिला तो ये है सारे एंगल में। यहाँ से भी इतना मार्जिन देगा। हाँ इसमें तो टूल के लिए भी ज़्यादा लोड नहीं ना पड़ेगा, और ये रहता है इसमें एंगल रहता है सारे चारों तरफ का एंगल है, मतलब इसमें इतना मार्जिन चाहिए और एंगल भी है तो क्लीन हो जाएगा यहाँ तक। चलो गाइस तो अभी ये पार्ट थोड़ा कटने के लिए जा रहा है, ये कटेगा, ये मार्जिन आया बहुत ज़्यादा है। मिलता हूँ आपको थोड़ी देर बाद।